पहुंच चुके हैं अंजनाद्री हिल के टॉप पे। बैक में देख सकते हैं हनुमान जी का बर्थ प्लेस वाला मंदिर। हिल दैट यू सी ऑन द बैक साइड इज अंजनाद्री हिल। तो यहाँ से आप एंटर करेंगे इस हिल को क्लाइंब करने के लिए। अब अभी भाग रहे, थकेगी थोड़ी देर। 575 स्टेप्स चढ़कर हम पहुंच गए हैं इस हिल के ऊपर। और यहाँ पे आप बैक में देख सकते हैं हनुमान जी का बर्थ प्लेस वाला मंदिर। रिवर तुंगभद्रा and behind that are the ruins and this side is basically more of a hippie side. हम्पी के बोल्डर्स और ruins दिख रहे हैं, तो इट्स अ अमेजिंग व्यू।